देख रहे हैं फास्ट न्यूज इंडिया और आइए खबरों का सिलसिला एक बार फिर आगे बढ़ाते हैं। बाराबंकी में तहसील सिरौली गौसपुर के ग्राम महमूदाबाद में हनुमान मंदिर पर माता जी के भंडारे का आयोजन किया गया। ग्राम प्रधान सुरेंद्र कुमार वर्मा, बलराम यादव, लक्ष्मी चंद्र यादव आदि के द्वारा भंडारे का आयोजन पिछले 10 साल से किया जा रहा है। इसमें प्रधान जी का बहुत बड़ा सहयोग था। बाराबंकी से हमारे संवाददाता मुकेश कुमार की एक रिपोर्ट। बाराबंकी के ग्राम महमूदाबाद में जहाँ पे मां दरबार में हमारे ग्राम उपस्थित हैं। उनसे बात ये बताइए यहाँ जाएगा के बारे में जान सकता हूँ कितने लोग हैं? नाम के बारे में पहले से बहुत कमेटियों में नाम थे, जैसे इसमें जो मौजूदा प्रधान पत्नी हिमानी जी, श्री वर्मा जी, श्री पूर्वी दीन यादव जी और श्री राम प्रकाश यादव जी, मेरा नाम लीजिए लक्ष्मी चंद्र यादव जी और मानिए क्या कहते हैं रामचंद्र यादव जी, बलराम यादव जी और जी, इस तरीके के बहुत कमेटी में बहुत लोग थे और जो कमेटी चल रही है अच्छी चल रही है और बड़ी संख्या में लोग मौजूद हैं और कन्यादान भी हो रहा है और हर साल लगभग बहुत ही उत्साह के साथ ये महमूदाबाद में। तो हमारे जो प्रधान जी हैं वो हर काम में आप मतलब ग्रामवासियों का सहयोग देते हुए बहुत धूमधाम के साथ काम किया जा रहा है प्रधान जी। हाँ, हम हमेशा ग्रामवासियों के सहयोग और जो भी कार्य होता है हम लोग गाँव सभा की सलाह करके अपने सहयोगियों में सभा करने के। प्रयागराज में भाजपा महिला मोर्चा की वात्सल्य सभागार में क्षेत्रीय एवं कार्यकारिणी बैठक हुई। बैठक की मुख्य अतिथि नीलिमा कटियार, विधायिका कानपुर और क्षेत्रीय अध्यक्ष अनीता त्रिपाठी, महानगर अध्यक्ष माया त्रिवेदी, डॉक्टर कृतिक अग्रवाल एवं सभी सम्मानित पदाधिकारी उपस्थित रहे। प्रयागराज से हमारी रिपोर्टर मनोज सिंह की एक रिपोर्ट। अपना परिचय मैं अनीता सिंह, सदस्य महिला। बताएं आज की बैठक के बारे में। आज की बैठक संगठन के हिसाब से और चुनावी माहौल को देखते हुए बहुत ही महत्वपूर्ण बैठक है। बैठक काशी क्षेत्र में है, जिसमें प्रदेश की महामंत्री बहन नीलिमा कटियार जी आई हुई हैं बैठक लेने, जो कि पूरे प्रदेश की महिला विंग की प्रभारी भी हैं और उन्होंने अपने दायित्व पर निर्वहन के लिए शायद शुरुआत भी काशी क्षेत्र से की है। और मुख्य उद्देश्य इसका यह है कि भारत में किसी तरह से कोई संशय नहीं है, सब जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी बहुत अच्छा काम कर रही है। महिलाओं के लिए खासकर मातृत्व के विकास के लिए, महिला सशक्तिकरण के लिए बहुत ही मजबूत कार्यक्रम कर रही है, जिसमें उन्होंने प्रथम कार्यक्रम उन्होंने जनधन योजना के माध्यम से बहनों को अकाउंट से जोड़ने का काम किया। इस तरह से तरह तरह के काम करते हुए जनधन योजना, सुकन्या समृद्धि योजना, बीमा योजना, अच्छा डॉक्टर के साथ साथ शौचालय, आवास, महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए घरेलू जिम्मेदारियां जहाँ हैं वहाँ पर महिलाओं के फोटो को लगा करके, महिलाओं को मुखिया बना करके मैं पूरे देश को ये संदेश दिया है भारतीय जनता पार्टी आधी आबादी के लिए कितनी चिंतित है। उसी के अंतर्गत ये कार्यक्रम महिलाओं का है और नो डाउट महिलाओं ने जो काम किया है उसको महिलाओं को आभास कराना और लाभार्थियों को, जो लाभार्थी हैं उनको बताना और जो पात्र अभी नहीं पाए हैं इस लाभ को
उनके तक पहुंचना और लाभ को पहुंचाना। भारतीय जनता पार्टी सिर्फ चुनाव नहीं लड़ती, राजनीति नहीं लड़ती है, वो व्यक्ति के विकास के लिए कार्य करती है, विकास के साथ चुनाव लड़ती है। भारतीय जनता पार्टी ने अपने संगठन को गतिशील बनाने के लिए, उसका विस्तार करने के लिए उसको 6 क्षेत्रों में बांटा है। उसी क्रम में विशुद्ध सांगठनिक बैठक काशी क्षेत्र की यहाँ इस वात्सल्य जो हॉस्पिटल है उसके एक सभागार में आयोजित हुई। तो हमारे काशी क्षेत्र की 16 जिलों की जो सम्मानित महिला मोर्चे की अध्यक्ष बहनें हैं वो उपस्थित हुई थी, क्षेत्र की पदाधिकारी उपस्थित हुई थी, महिला आयोग की हमारी सदस्य सम्मानीय अनीता जी उपस्थित हुई थी। संगठन की गतिविधियां कैसे बूथ तक पहुंचे और बूथ तक की हमारी बहनें महिला मोर्चे की सक्रिय हों और कैसे केंद्र और राज्य सरकार की जो योजनाएं हैं और उनकी जानकारी जनमानस तक पहुंचाने से लेकर उनका लाभ उन योजनाओं का जनमानस तक कैसे पहुंचे, उसमें उनकी सक्रिय सहभागिता हो। और चुनाव की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण पड़ाव भारतीय जनता पार्टी उस मोड में एक चुनाव परिणाम आने के बाद दूसरे चुनाव की दृष्टि से लग ही जाती है। तो उस क्रम में ये संगठन की गतिविधियों को सक्रिय करने की दृष्टि से एक ये बैठक यहाँ पर हुई। धन्यवाद। जौनपुर जिले के खुटहन के संजरपुर गांव में खलिहान की जमीन पे एक हनुमान जी की मूर्ति निकालने का मामला एक पक्ष द्वारा जिलाधिकारी महोदय को प्रार्थना पत्र दिया गया, जिस पर उप जिलाधिकारी शाहगंज राकेश वर्मा, क्षेत्राधिकारी शाहगंज अजय कुमार श्रीवास्तव व थाना प्रभारी वीरेंद्र कुमार बरवार में फोर्स जाकर ग्राम प्रधान व अन्य की मौजूदगी में शांतिपूर्वक ढंग से मूर्ति को गांव के ही एक पीपल के वृक्ष के पास रखवा दिया। परंतु दूसरे दिन कुछ हिंदू संगठन के लोगों ने पुनः वही प्रतिमा गांव की महिलाओं की मदद से विवादित स्थल पर रखवा दिया, जिससे वहां का माहौल संवेदनशील हो गया। मौके पर मूर्ति को प्रशासन ने अपने कब्जे में ले लिया, जिससे वहां हुड़दंग मच गया। मामले की जांच की जा रही है। जौनपुर से हमारे संवाददाता अमित कुमार पांडे की रिपोर्ट। मैं फास्ट न्यूज संवाददाता अमित कुमार पांडे। मुझे सूचना मिली है संजरपुर गांव में बजरंगबली की मूर्ति रखने के लिए विवाद चल रहा है। कल संभावित अधिकारी एसडीएम सीओ और थानाध्यक्ष के द्वारा मूर्ति उठाकर दूसरे स्थान पर रखवा दी गई थी, परंतु आज यहाँ स्थानीय लोगों की वजह से मूर्ति को फिर लाकर यहाँ रख दिए हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, हम आपको दिखा रहे हैं, यही मूर्ति का मामला है और यहाँ पर महिलाएं एकत्रित हैं और जो कि यहाँ लोग अडिग हैं और हमारे काफी हिंदू संगठन के लोग भी आ गए हैं। आइए हम आपको दिखा रहे हैं, ये हिंदू संगठन के लोग भी हैं यहाँ और पुलिस भी लगी हुई है, पुलिस भी लगी हुई है और हिंदू संगठन के लोग भी लगे हुए हैं। सरकार की है, गांव समाज सरकार की है। आप अपनी जमीन पर आप देख सकते हैं, समझिए हमारे यहाँ पे नहीं, आप परमिशन लीजिए, वहाँ जाइए आप, ठीक है। तो हम ये करें, शांति बनाए रखिए, सबसे बेहतर है शांति बनाए रखिए, शांति बहुत काम होते हैं। हिंदू संगठन के लोग मौके पर यहाँ मौजूद हैं। आइए हम आपको अनुपम पंडित से बात कराते हैं। बताइए क्या बात। बहुत बहुत धन्यवाद। यहाँ हमारे पीछे जो इतना बड़ा जनसैलाब खड़ा है या जिले से जो भी पदाधिकारी हमारे संगठन के या किसी अदर संगठन से आए हुए हैं, उनको मैं दिल से धन्यवाद देना चाहता हूँ। आज यहाँ पे जो मूर्ति, कल यहाँ के गांव वाले जो भी मूर्ति के लिए यहाँ मूर्ति थी और उसको उखड़वा के फिर दूसरी जगह रखवा दी गई, और आज यहाँ की महिलाओं ने जो एक झांसी की रानी की तरह मूर्ति लाकर यहाँ पे रख दिया, उनके लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ। और मेरे हिंदू संगठन के जितने भाई यहाँ पर आए हैं उनको भी धन्यवाद देना चाहता हूँ। मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये हमारे आस्था के साथ अगर खिलवाड़ होगा तो हम भी चुप नहीं रहेंगे। आप ये बता सकते हैं कि मूर्ति कितने दिन से यहाँ स्थापित है? मूर्ति स्थापित यहाँ पे 3 से 4 दिन का मामला है। 3 से 1 कोई महिला थी, उसने देखा कि यहाँ पे बजरंग बली की मूर्ति है। पूरे गांव वालों ने आस्था के साथ, नवरात्रि का समय चल रहा है, नवरात्रि के समय के लिए वो लोग ने यहाँ पे पूजा पाठ करना शुरू कर दिया, और इससे जो है किसी मंसूर अली नाम के व्यक्ति को इससे ऐतराज हुआ। तो कल प्रशासन पूरी तरीके से यहाँ पर आई और यहाँ के गांव वालों की 2-4 गांव वालों के ही मदद से 2-4 गांव वालों की ही मदद से मूर्ति उखड़वा के वहां पर लेकर गई थी। लेकिन आज इन महिलाओं ने जिस तरीके से काम किया है, इनके लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं। धन्यवाद। आइए हम आपको, क्या नाम है आपका?
आशुतोष सिंह बच्चा, जिला अध्यक्ष विश्व सेशन। जी बताएं। हमें ये ऑब्जेक्शन है भाई, देखिए जब ग्राम समाजी जमीन है और जब यहाँ बजरंग बली की मूर्ति निकली तो जो हमारी सरकार है उसको भाई हिंदू से क्यों नफरत है? अगर यही देखा जाए तो जितने मुसलमान जितने मकबरे सब बन रहे हैं वो सब ग्राम समाजी में है, वहाँ भी सरकार उखड़वाए। या तो अगर सरकार नहीं उखड़वाएगी, सरकार अगर चाहेगी तो हम भी ईंट का जवाब पत्थर से देना जानते हैं। आला अधिकारियों से इस मामले में जानकारी लिया गया तो उन्होंने बताया कि ये जमीन 132 लैंड की है और लोग इस जमीन को कब्जा करने के लिए से हम मंदिर बनाना चाहते हैं। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ काफी भीड़ एकत्रित है। मैं अमित कुमार पांडे, संवाददाता फास्ट न्यूज इंडिया, खोटहन। अब यहाँ लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। लखीमपुर खीरी के तहसील पलिया कला के रामलीला मैदान में कमेटी द्वारा रामलीला का आयोजन किया गया। यह आयोजन पिछले 50 वर्षों से किया जा रहा है। लखीमपुर खीरी के अमरजीत सिंह से वार्ता करते कमेटी के अध्यक्ष विजय बाबू। मैं विजय नारायण महेंद्रा, अध्यक्ष रामलीला कमेटी पलिया। सर, आप इस कमेटी को कितने वर्षों से चला रहे हैं? मैं तो अभी दो साल पे आया हूँ, नया सेवा का मौका मिला है। वैसे ये रामलीला यहाँ पे लगभग 55 साल से हो रही है। यहीं पर हो रही कि इसके अलावा पहले दूसरी जगह होती थी? अभी तो यहाँ 50 साल से यहाँ हो रही है। इसके पहले एक राम मंदिर है बहुत पुराना, वो अंदर है, वहाँ होती थी पहले रामलीला। मतलब इसे कमेटी द्वारा चलाया जाता है? हाँ, रामलीला कमेटी इसका पूरा आयोजन करती है, सभी सदस्य इसमें भागीदार होते हैं। तो रावण दहन भी होता है सर? रावण दहन भी होता है और इस साल का रावण दहन 22 तारीख को होगा। लखनऊ में गोसाईगंज के रामबाग धाम में सन 1901 मुगल शासन काल में श्री महंत बाबा जी पूजा कर रहे थे। इस धाम के प्रांगण में एक इमली का व एक पीपल का पेड़ है। उस पेड़ से घंटा व शंख की आवाज अपने आप आने लगती है। इस धाम से हर साल नवरात्रि में बहुत बड़ा विशाल छाटी निकलती है। इस मेले में कमेटी व पुलिस प्रशासन का बहुत बड़ा योगदान रहा। कमेटी के सदस्य प्रबंधक गोकरण नाथ वर्मा, अध्यक्ष रामलखन गुप्ता, महामंत्री कुलदीप पांडे इत्यादि लोग मौजूद रहे। लखनऊ से हमारे संवाददाता गोपाल प्रसाद की एक रिपोर्ट। बहुत भारी मेला आज लगी हुई है, जो पब्लिक आप देख सकते हैं कितना यहाँ पे कटे हैं। चलिए हम आप जानते हैं इस मेले में कोषाध्यक्ष जी से कि इसमें क्या क्या महत्वपूर्ण चीज़ें होती हैं, थोड़ा इसमें जानकारी होती है। मेला का कुछ खास बात बताएंगे? खास बात यहाँ पर बहुत जो है यहाँ देखा तो 1901 से हाँ, बड़े से 40 साल 55 से हम मतलब और इस मेले में खास कुछ बात बताइए मेले का। अब यहाँ झांकियाँ 100 की संख्या में आ जाती है, बहुत रंग बिरंगे में किस चीज़ का मूर्ति बनता है पूरा हर जैसे मैंने सभी देवी देवता का उसमें और आप ये कहाँ से लेकर कहाँ तक घुमा? राम जान के मंदिर हमारा एक ठाकुर द्वारा है अमेठी में। अच्छा, वहाँ के ठाकुर द्वारा मंदिर राम जान की मंदिर है, वहाँ पर राम रावण जी बने हुए हैं। रावण का घर ये बनाए अच्छा पुतला ये खबरों का सिलसिला आगे भी जारी रहेगा, लेकिन आप जरूर बने रहिए फास्ट न्यूज इंडिया के साथ। धन्यवाद।